بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب لوگ جہاں ہوں گے خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے. تو نائنتھ کی میتھمیٹکس ہم نے سٹارٹ کی ہوئی تھی، تو آج اس کا لیکچر نمبر 4 ہے. تو آج اس میں ہم نے ایکسرسائز 1.2 کا کوسچن نمبر جو 3 ہے اس کو ڈسکس کرنا ہے. تو کوسچن نمبر جو 3 ہے وہ اس کی جو سٹیٹمنٹ ہے پہلے اس کو ریڈ کرتے ہیں، پھر آگے سے جو ہے موو کرتے ہیں. تو کوسچن نمبر 3 کی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ کیا ہے، کہتا ہے فرام دی فالوئنگ میٹریسز آئیڈینٹیفائی ڈائیگنل اسکیلر اینڈ یونٹ آئیڈینٹیٹی میٹریسز، کہ یہ جو ہمیں مختلف میٹریسز دیے ہوئے ہیں تو اس میں ہم نے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ ڈائیگنل میٹریسز کیا ہوتا ہے، اسکیلر میٹریسز اور یونٹ یا آئیڈینٹیٹی میٹریسز کیا ہوتا ہے. تو سب سے پہلے یہ جو ہیں ان کو ڈسکس کر لیتے ہیں کہ ان جو یہ جو میٹریسز ہیں ان میں آپ ڈفرینس کیا ہے. تو دوستو ہمارے پاس کچھ، میں ابھی اگزامپل سے آپ کو سمجھاتا ہوں پھر جو ہے کوسچن اس کی طرف موو کرتے ہیں. تو دوستو ہمارے پاس میٹریس ہے ایک، میں لکھتا ہوں کہ سپوز 1 0 0، پھر میں لکھتا ہوں 0 1 0 اور 0 0 1. اس کو میں کلوز کرتا ہوں اسکیئر بریکٹ میں. اچھا، میٹریز کی فارم اسی وقت بنتی ہے جب ہم اس کو جو ہے بگ بریکٹ، جسے ہم اسکیئر بریکٹ کہتے ہیں، اس میں کلوز کرتے ہیں. تو ایک اور میٹریز میں لکھتا ہوں یہاں پہ، سپوز 2 0 0، 0 2 0 اور 0 0 2. اور ایک اور میں میٹریز کی فارم اگر یہاں پر لکھوں تو سپوز میں کرتا ہوں 0 0 0 اور 0 3 0، 0 0 5. اچھا، یہ میں نے میٹریسز کی کچھ فارم لکھی ہیں. تو اب یہ دیکھیں کہ یہ تینوں کے تینوں جو میٹریسز ہیں میرے پاس یہ اسکیئر ہیں. تو ایک اور میٹریسز میں یہاں پر اس کو بھی لکھتا ہوں پہلے، کہ سپوز میں لکھتا ہوں -3 0 اور یہاں میں لکھتا ہوں 0 اور -5. آپ کو سمجھانے کے لیے میں اگزامپلس لے رہا ہوں. تو اچھا دوستو، اب یہ جو ڈائیگنل اسکیلر اور یونٹ میٹرکس ہوتا ہے ان میں ڈفرینس کیا ہوتا ہے. تو دوستو ہمارے پاس جو میٹریسز ہو، اور یہ یاد رکھیے کہ یہ ہمیشہ اسکیئر میٹریسز میں ہوتا ہے، میٹریس ہمارے پاس ایک میٹرکس کی فارم ہے اور اس کے ڈائیگنل کی انٹریز، پرنسپل جو ڈائیگنل ہے اس کی ساری انٹریز اگر میرے پاس 1 ہو تو یہ ہوتا ہے جی ہمارے پاس آئیڈینٹیٹی، جسے ہم لوگ کہتے ہیں یونٹ میٹرکس بھی کہتے ہیں. اور وہ میٹرک جس کے ڈائیگنل کی ساری انٹریز 1 نہ ہو مگر 1 کے علاوہ کوئی بھی ہو اور سیو ہو، یعنی 1 ہو تو آئیڈینٹیٹی ہوگا، اور 1 کے علاوہ کوئی بھی جو ہے میرے پاس سے ڈیجٹس ہوں میتھمیٹکس کے اور یہ ڈائیگنل میں سیم ہو، ڈائیگنل میں سیم ہو تو یہ میرے پاس کیا بنتا ہے، اسکیلر، اسکیلر میٹرکس بنتا ہے. اور میرے پاس اگر ڈائیگنل کی ساری انٹری جو ہے وہ سیم نہ ہو، ڈفرینس ہو، تو ڈائیگنل کی ایٹ لیسٹ 1 جو انٹری ہے وہ 0 نہ ہو، بے شک یہ 0 ہو یا یہ 0 ہو، یا ڈائیگنل کی سپوز یہاں پر اب 3 انٹریز ہیں تو ان میں سے 2 جو ہیں بے شک 0 بھی ہو جائیں مگر ایک انٹری جو ہے وہ میتھمیٹکس کا، کوئی میتھمیٹکس کا یا کوئی بھی ڈیجٹس ہو میرے پاس، تو یہ جو میٹرکس کی فارم بنتی ہے یہ میرے پاس بنتی ہے ڈائیگنل،
डायगनल की फॉर्म बनती है। तो ये भी अभी दोनों एंट्री जो हैं ये भी मेरे पास डायगनल मैट्रिक्स ही है। तो अब ये जो है आइडेंटिटी मैट्रिक्स, स्केलर मैट्रिक्स और डायगनल मैट्रिक्स में आपको क्लियर हो गया होगा कि मेरे पास जब प्रिंसिपल जो मेरे पास डायगनल है इसकी सारी एंट्री मेरे पास वन हो तो ये मेरे पास आइडेंटिटी या यूनिट मैट्रिक्स बनता है, और जिसकी डायगनल की सारी एंट्री सेम हो वन ना हो तो ये मेरे पास स्केलर मैट्रिक्स बनता है, और जिसकी प्रिंसिपल जो डायगनल है इसकी एंट्री जो है वो सेम ना हो और इनमें से कोई भी एक एंट्री है जो वो ज़ीरो ना हो तो मेरे पास बनता है डायगनल मैट्रिक्स, और ये भी मेरे पास डायगनल ही मैट्रिक्स है। ये 2x2 का है और ये सारे 3x3 के हैं, और ये सारे क्या होते हैं हमारे पास स्केयर मैट्रिसेस होते हैं। अच्छा, तो आप जो क्वेश्चन नंबर ये है 3, इसका जो पार्ट वन है कहता है कि जो मैट्रिक्स ए है ये 4 0 0 4 है, तो अब इसके डायगनल की एंट्री दोनों सेम हैं तो इसका मतलब क्या है कि ये मेरे पास स्केलर मैट्रिसेस है। तो अब ये जो बी है, अब बी के डायगनल की दोनों एंट्री सेम नहीं है, दोनों सेम नहीं है, तो इसका मतलब क्या है कि ये मेरे पास अब डायगनल मैट्रिसेस है। तो जो सी है अब इसकी दोनों एंट्रीज वन है तो इट्स मीन कि ये मेरे पास यूनिट मैट्रिक्स है, और जो डी है, डी देखेंगे डी यहाँ पर अब 3 है तो यहाँ पर 0 है, तो एटलीस्ट मैंने आपको बताया था कि 1 जो डायगनल की एंट्री है वो 0 ना हो, तो ये हमारे पास क्या बनता है डायगनल मैट्रिक्स है। और जो ई है, अब ई आप देखें 5 में से 3 माइनस होंगे तो क्या बनेगा मेरे पास 2 1 प्लस 1 2, तो ये 2 और 2 डायगनल दोनों सेम आ गए तो इस मीन कि ये मेरे पास स्केलर मैट्रिक्स है। तो अब जो है इसका क्वेश्चन नंबर 4 उसको भी डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों अब जो क्वेश्चन नंबर 4 है उसमें जो है अब हमने फाइंड करनी है नेगेटिव ऑफ मैट्रिसेस ए बी सी डी एंड ई। कहता है कि अब आपने इन जो मैट्रिसेस हैं इनका नेगेटिव फाइंड करना है, तो मैट्रिक्स का जब भी हमने नेगेटिव फाइंड करना हो तो हम उसे माइनस से मल्टीप्लाई कर देते हैं, माइनस से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो अब मेरे पास ये सपोज मैं बी को लेता हूँ पहले, तो जो बी है मेरे पास आप डायगनल जो है मैट्रिक्स के देखें 3 माइनस 1 2 1, अब ये है मेरे पास बी है, तो अब जब इसका मैंने नेगेटिव फाइंड करना है तो मैं इसको माइनस से मल्टीप्लाई कर दूंगा दोनों साइडों पे मैंने माइनस से इसको मल्टीप्लाई कर दिया है, तो अब मेरे पास जो न्यू मैट्रिक्स बनेगा मेरे पास वो अब क्या बनेगा, देखिए जिसके साथ कोई साइन नहीं होता उसके साथ प्लस का साइन होता है, तो अब आप देखें प्लस माइनस 3 माइनस माइनस प्लस होकर ये मेरे पास +1 बन गया, +माइनस -2 और ये +माइनस -1 आ गया। तो जब भी हमने नेगेटिव फाइंड करना है तो माइनस से हमने इसको मल्टीप्लाई करना है, माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास नेगेटिव मैट्रिक्स आ जाएगा। इसी तरह ये जो 1 है अगर आप इसको माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसके साथ प्लस का साइन है, यहाँ माइनस आ जाएगा, यहाँ माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा। इस तरह सी है तो सी की सारी एंट्रीज मेरे पास जो है वो पॉजिटिव हैं, तो सारी एंट्रीज जब नेगेटिव इसका मैं फाइंड करूँगा तो सारी एंट्रीज नेगेटिव हो जाएंगी। जो डी है, डी के ये फर्स्ट जो कॉलम है इसकी दोनों एंट्रीज माइनस में हैं तो नेगेटिव में ये दोनों प्लस हो जाएंगी, और सेकंड कॉलम की दोनों प्लस में हैं तो ये दोनों माइनस में हो जाएंगी। और ये जो ई है ये आपने मुझे जो है कमेंट्स में बताना है कि ये मेरे पास क्या बनेगा। तो नेक्स्ट वीडियो है जो इसका पार्ट नंबर 5, तो उसको भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं आज की वीडियो में, और इस एक्सरसाइज को क्लोज़ करते हैं, फिर इंशाल्लाह जो है 1.3 उसको डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में।
अच्छा दोस्तों, कहता है क्वेश्चन नंबर 5 में, फाइंड द ट्रांसपोज ऑफ ईच ऑफ द फॉलोइंग मैट्रिसेस। तो अब ट्रांसपोज, ट्रांसपोज का मतलब क्या होता है दोस्तों, कि हम ट्रांसपोज कर देते हैं, इंटरचेंज करते हैं रोज जो होती हैं उनको कॉलम्स में, और जो कॉलम्स होते हैं उनको रोज में। तो अभी मैं आपको एक अगर एग्जांपल बताऊं, तो जैसे 2, 3, 0, 5 के साथ मैं 2 इंटू 2 और भी कर लेता हूँ, जैसे 4 और 6। अब ये मेरे पास एक मैट्रिक्स है, मैं कहता हूँ कि इसका नाम मेरे पास ए है। तो जब ए का मैं ट्रांसपोज फाइंड करूँगा, तो ट्रांसपोज कैसे लिखूँगा, ए का ट्रांसपोज इक्वल टू क्या रहेगा, 2, 0, 3, 5, 4, 6, और इसका मैं अब ट्रांसपोज फाइंड कर रहा हूँ। तो आप इसका ट्रांसपोज, ट्रांसपोज जो होती है वो क्या होता है हमारे पास, यहाँ लिखता हूँ, इंटरचेंज करते हैं, इंटरचेंज। अब इंटरचेंज हम किसको करते हैं, तो इंटरचेंज को आप देखिए यहाँ पर। तो अब देखिए मेरे पास ये जो फर्स्ट रो है 2, 3, 4, इसको मैं अब किस में लिख दूंगा, अब मैं इसको कॉलम की फॉर्म में लिख दूंगा, 2, 3, 4। और ये जो सेकंड रो है, तो अब इसको मैं सेकंड कॉलम में लिख लूँगा, 0, 5, 6। तो यहाँ पर बेसिक, अब यहाँ देखिए इसका ऑर्डर क्या है, मेरे पास 2 रोज़ हैं, 3 कॉलम्स हैं, यानी 2 मल्टीप्लाई 3। मगर यहाँ अब इसका जो ऑर्डर है वो चेंज हो गया है, कितनी रोज आ गई, 3 रोज आ गई 2 कॉलम्स, यानी 3 मल्टीप्लाई 2 इसका ऑर्डर हो गया। बेसिकली यही ट्रांसपोज होता है हमारे पास, कि जो रोज़ और कॉलम्स होते हैं हम उनको इंटरचेंज कर देते हैं ट्रांसपोज में। तो ये उम्मीद करता हूँ आपको ये ट्रांसपोज भी लेना समझ आ गया होगा। ट्रांसपोज क्या होता है, रोज़ को हम कॉलम्स में, अभी देखिए ये मेरे पास रोज़ है 2, 3, 4, तो ये किस में आ गई, कॉलम में आ गई। मगर अब ये देखिए ये क्या है, 2, 0 कॉलम है, तो अब ये किस में आ गया, ये रो में आ गया। तो आप एक चीज़ याद रखिए बस, कि रोज़ को जो हमने कॉलम में चेंज कर देना है, तो ऑटोमेटिक जो है आपके कॉलम्स वो रोज़ में चेंज हो जाएंगे। तो ये होता है हमारे पास दोस्तों ट्रांसपोज। तो एक एग्जांपल जो है क्वेश्चन नंबर 5 का, एक पार्ट भी हम सोल्व कर लेते हैं, पार्ट जो है हमारे पास सी, उसको सोल्व करते हैं और देखते हैं कि हमारे पास ट्रांसपोज सी का क्या आता है। तो पहले सी का जो मैट्रिक्स है उसे हम लोग लिखते हैं, कहता है हमारे पास 1, 2, 3, 2 माइनस 1, 0। तो अब सी का ट्रांसपोज क्या आएगा मेरे पास, तो ट्रांसपोज क्या होता है दोस्तों, रोज़ को हम कॉलम्स में चेंज कर देते हैं। तो फिर फर्स्ट रो क्या है, 1, 2, ये किस में आ जाएगी, कॉलम में आ जाएगी 1, 2। सेकंड रो ये भी कॉलम में आ जाएगी 2 माइनस 1, और थर्ड रो भी कॉलम में आ जाएगी 3 और 0। अब दोस्तों देखिए कि मेरे पास ये जो है, अब मेरे पास एक कॉलम था 1, 2, 3, तो 1, 2, 3 अब किस में आ गया, रो में आ गया, और 1, 2 मेरे पास रो थी, अब ये किस में आ गया, 1, 2 कॉलम्स में आ गया है। तो इसी तरह हम लोग जो है ट्रांसपोज वो सबका निकालते हैं। तो अब ये जो है इसका क्वेश्चन नंबर 6, उसको भी डिस्कस करते हैं और इस एक्सरसाइज को क्लोज करते हैं। तो दोस्तों जो क्वेश्चन नंबर 6 है, अगर आप उसको रीड करें, तो कहता है वेरीफाई डैट इफ़ ए इक्वल टू 1, 0, 2, 1, और जो बी है 1, 1, 2, 0। तो आप कहते हैं कि मुझे प्रूव करके बताएं कि ए का मैं अगर ट्रांसपोज लूँ, तो ट्रांसपोज का मैं दोबारा ट्रांसपोज लूँ, तो ये मेरे पास ए के बराबर आएगा। तो हम इसको देख लेते हैं, जो है क्वेश्चन नंबर 6 का पार्ट 1, उसको सॉल्व करते हैं। उसमें वो डिमांड क्या कर रहा है, कहता है कि ए का मैं ट्रांसपोज लूँ और फिर मैं इसका होल ट्रांसपोज लूँ, तो क्या ये मेरे पास वापस ए के आता है कि नहीं आता। तो मैं इसकी जो है लेफ्ट हैंड साइड उसको लेता हूँ, लेफ्ट हैंड साइड क्या है मेरे पास, ए का ट्रांसपोज और उसका होल ट्रांसपोज। तो सबसे पहले अब जो है ए का ट्रांसपोज फाइंड करते हैं, तो ए का ट्रांसपोज मेरे पास क्या आ जाएगा, तो ए की जो एंट्रीज हैं पहले
उनको लिख लेते हैं 1, 2, 0 और 1। मैंने लिख लिया। अब मैं इसका ट्रांसपोज फाइंड करता हूँ। तो ट्रांसपोज फाइंड करने के लिए दोनों तरफ आपने टी को जो है उस वो लिख लेना है। तो अब इसका आप ट्रांसपोज फाइंड करें, जो ट्रांसपोज क्या आ जाएगा इसका, 1, 2 रो को कॉलम में, रो को कॉलम में 0, 1। तो इसका ये ट्रांसपोज फाइंड हो गया। अब ये मेरे पास ए का ट्रांसपोज आ गया। तो अब डिमांड क्या है कि ए के ट्रांसपोज का दोबारा हमने ट्रांसपोज लेना है। तो ए के ट्रांसपोज का दोबारा आप अगर ट्रांसपोज लें, ए के ट्रांसपोज का दोबारा अगर आप ट्रांसपोज लेते हैं, तो मेरे पास ये क्या आएगा। तो आप इसका अगर ट्रांसपोज दोबारा लें तो देखिए कि ये रो को मैंने किस में चेंज करना है, कॉलम में 1, 0, और रो को फिर किस में चेंज करना है, कॉलम में 2, 1। तो अब आप अगर गौर से देखें तो ये जो इंट्री है 1, 2, 0, 1, क्या ये ए के बराबर है। 1, 2, 0, 1 बिल्कुल ये ए के बराबर है। तो आप नीचे उसे कह सकते हैं कि ए का जो ट्रांसपोज लिया हमने वो वापस ए के आ गया। तो हमने इसको प्रूव कर लिया। तो ये जो है क्वेश्चन नंबर 6 का पार्ट जो है 1, ये मैंने सॉल्व किया है। तो पार्ट 2 आपने खुद सॉल्व करना है और मुझे बताना है कि क्या आपका ये बराबर आता है कि नहीं आता। तो आज तक के लिए इतना ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़।